बदलते मौसम में खांसी से परेशान हैं? अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सुजोग थेरेपी के माध्यम से हम घर बैठे ही इसका इलाज कर सकते हैं। इस थेरेपी में हमारी इंडेक्स फिंगर का मिडिल फैलेंज लंग्स को रिप्रेजेंट करता है और अगर हम इस पर डॉक्टर टेप से एक छोटा टुकड़ा अदरक का इस तरह से रात भर उसको लगा कर रखें, अगर किसी को ज़्यादा ही खांसी है तो हम लहसुन के एक सिंगल पुती को लेकर उस पे इसे डॉक्टर टेप पे इस तरह से चिपका कर इस मिडिल फैलेंज में अगर हम बांध देते हैं तो आप देखेंगे सुबह तक ही आपको काफ़ी आराम मिल जाएगा और 3-4 दिन लगातार करने से आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी।